I used to start hearing about a gentleman called Chaudhary Nazar Mahmud, and I was intrigued. Okay, who is this person? Very few people in the business community that I have come across who were so noble as Chaudhary Nazar Mahmud. He was one of the earliest stalwarts of the business community. He was respected and, as a matter of fact, loved. He was a role model for anyone. I mean, as a father, as a husband, as a successful person in the society. Despite the fact that he came into a lot of wealth, he lived very simply, he dressed very simply, he ate very simply. He was born 5th April 1913 in the village Jukalia, and passed away on 10th March 1996. He came from a rather humble background. The village did not have a school, so he had to go to the nearby village. But because of his asthma, he had to be taken out of school. For his high school, he went to Gujarat. Then he was advised that Peshawar would suit his health. So for his BA degree, he went to Islamia College, Peshawar. Un dino pe finances nahi the, to my dada said ki let it be. So he said ki meri dadi ne kaha ki nahi, main chahe apni jewelry bhi bech do, but I will send Nazar Mahmud to the institution that he wants to. Mujhe unhone bataya ki main mushkil se fee aur hostel ka kharcha to kar leta tha, lekin main kabhi books apni nahi khareed sakta. तो मैं शाम को हॉस्टल में अपने बाकी क्लास फेलो से पूछता था कि आज कौन सी बुक आप इस्तेमाल नहीं कर रहे, और मैं वो बोरो करके पढ़ता था. एंड व्हेन द रिजल्ट केम, ही वाज द गोल्ड मेडलिस्ट. एंड दैट इज द वैल्यू स्ट्रगल दैट ही वेंट थ्रू. ये BA/LLB करने के बाद ही मूव बैक टू गुजरात एंड स्टार्टेड हिज लॉ प्रैक्टिस. उन दिनों रिवाज ये था कि जो मुख्तलिफ गांव से देहात से लोग आते थे, तो वो जो वकील होते थे तो उनके डेरे पर ही सो जाते थे. शाम को इन्होंने उनको बातें करते हुए सुना कि अच्छा, ये सारा कुछ हमसे हुआ तो था, लेकिन इस वकील ने हमें बचा लिया. He told his munshi ke main Lahore ja raha hu aur pata nahi wapas aaunga ya nahi aaunga, and that was the end of his law practice. He got married in his younger days to a lady, and she had a baby boy, and then she passed away, and the child as well. So then after some years he got married again, and there was no child from that marriage. And then he got married to my mother, and then it was five of us. His friend from Gujarat, Chaudhary Mohammad Hussain, he was already in Lahore, and he had met a gentleman by the name of Chaudhary Mohammad Saeed Khan in Islamia College, Peshawar. And so eventually these three became friends, and they were the co-founders of the business and everything. एक बाइसिकल थी इनमें से जो दो दोस्त थे उनके पास, और उसके ऊपर ये सारे लाहौर में घूम के तो इंश्योरेंस सेल किया करते थे. ये सुनाते थे मुझे कि द रूल ऑफ द दस्तरखान वाज के लस्सी का जो एक ग्लास डालेगा जग में से, उस जग में एक ग्लास पानी का डालेगा. लस्सी और नहीं थी आ सकती, इतने पैसे नहीं थे, और खासी स्ट्रगल थी. उनको किसी फैमिली की ज़रूरत के लिए 10 रुपए की ज़रूरत हो गई जो नहीं थे. उन्होंने अपनी बाइसिकल गिरवी रखी और फिर शहर में वो पैदल घूम के इंश्योरेंस अपना भेजते रहे. 3 महीने लगे 10 रुपए इकट्ठे करने में और अपनी बाइसिकल वापस लें. फिर उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता ट्रैवल गुड्स लाहौर से बनवा के
तो इंडिया में जाके उस वक्त सब कॉन्टिनेंट जो था उसमें बेचनी शुरू की। फिर पार्टीशन में वो सब कुछ फिर ठप हो गया। इसी दौरान इनको यहाँ पे पुलिस के लिए एक कॉन्ट्रैक्ट मिला, पुलिस की चप्पल्स सप्लाई करने के लिए। तो बहुत जल्दी इन्होंने एक अच्छे कारोबार का बेस इन्होंने बनाया। एंड दे वांटेड टू स्टार्ट एक्सपोर्टिंग टू अदर कंट्रीज। फिर इन्होंने अपने लिए एक टैनरी लगाने का फैसला किया। एट दैट टाइम नोबडी वाज थिंकिंग ऑफ सेंडिंग लेदर अब्रॉड। मिड 50s में ही या लाहौर में गुलबर्ग इंडस्ट्रियल एरिया में एक शू फैक्ट्री का आगाज किया गया। जापान से मशीनरी लाना, लोग लाना, टेक्नीशियंस लाना, तो इन्होंने बड़े प्रोग्रेसिव तरीके से इस काम को इन्होंने किया। दैट इज़ वाई इन्होंने जो मल्टीनेशनल थी बाटा, उसके साथ इन्होंने मुकाबला शुरू किया। सर्विस का मतलब क्या है? खिदमत। तो इन्होंने उस जमाने में भी नाम ऐसा रखा जो न्यूट्रल हो, विच डजंट शो वेदर द कंपनी इज ओन्ड बाय ए हिंदू और ए शेख और ए मुस्लिम। सर्विस ने भी अपनी एक जगह जो है मुल्क में इन्होंने बना ली, और कुछ अरसे में फिर एक हाउस होल्ड नेम भी बन गया था। बिकॉज इट वॉज अ सॉर्ट ऑफ अ बैरन कंट्री एज फार एज चेन स्टोर्स वर कंसर्न्ड। ही वुड प्रोवाइड देम द नो हाउ। दिस वॉज द फ्रेंचाइज स्टोर्स ऑफ शू स्टोर्स। That was one way of putting people into business. So this is how nations are built. 1962 में गुजरात में जो शू फैक्ट्री है उसकी ग्राउंड ब्रेकिंग हुई। 63 में वहाँ पे एक टेक्सटाइल मिल बिल्कुल साथ ही जो है वो सेटअप की गई। You'll be surprised. Actually, it was the first factory producing jeans in Pakistan. तो वो इस तरह की फिलॉसफी पे यकीन रखते थे कि इंडस्ट्री ऐसी होनी चाहिए विच हैव ए पोटेंशियल ऑफ लार्ज एम्प्लॉयमेंट, विच यूजेस द लोकल मटेरियल, एंड यस यू शुड अर्न ए रीजनेबल प्रॉफिट, एंड दैट प्रॉफिट हैज टू बी शेयर्ड। सो लेट 80s में वी डिसाइडेड टू सेट अप अ न्यू शू फैक्ट्री। मुरीद के शेखुपुरा रोड के ऊपर एक जगह चूज की। तो मुझे कहने लगे कि जहाँ टैक्स हॉलीडेज हैं वहाँ हर कोई जाके फैक्ट्री लगा देगा, यहाँ कोई नहीं लगाएगा और हमें इस इलाके का पता है। तो अगर हमारी वजह से 1,000-2,000 लोगों को रोज़गार मिलना है तो बेहतर है कि हम यहाँ पर फैक्ट्री लगाएं। ही सेड कि मुझे फिक्र होती है उन लोगों की कि जो हमारे पास काम करते हैं, उनकी जॉब्स जो हैं वो स्टेबल रहें, उनका घर बार चलता रहे। इनको ये एहसास था कि जो ख्वातीन हैं इधर, उनके लिए आमदन के ज़राए होने चाहिए। तो इन्होंने गुजरात में एक गारमेंट फैक्ट्री इस्टेब्लिश की, उधर की ख्वातीन के लिए लगाई। उन्होंने रिवाइव किया लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स को, विच वॉज डेड। चैम्बर का एक फंक्शन था, उसमें इन्होंने प्राइम मिनिस्टर भुट्टो को मधु किया। तो कहते हैं मैं खड़ा हुआ और मैंने इनसे कहा कि प्राइम मिनिस्टर साहब, आपने ऐलान किया था पहली नेशनलाइजेशन के बाद कि आप दोबारा नेशनलाइज नहीं करेंगे, पर आपने फिर नेशनलाइजेशन दोबारा कर ली। तो कहते हैं मैंने इतना कहा तो हॉल में तालियां बजनी शुरू हो गई, और तालियां बजती रहीं और इतनी बजीं कि रुकी नहीं। ये एक टेस्टमेंट था इन अ वे ऑफ द क्वालिटीज दैट पीपल कुड सी इन हिम, कि ये जो बात सही है वो करेंगे, किसी से दबेंगे नहीं, एंड ही विल डू इट वेरी डिलिजेंटली। आई रिमेंबर व्हेन ही कॉल्ड ऑल ऑफ अस एट द लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स, एंड दैट वाज जस्ट अ वन आइटम एजेंडा, प्लीज ऑल ऑफ यू गेट रेडी टू गिव योर टाइम, गिव योर मनी to our society. We have to do this. Charlie Saab came up with the idea of a public hospital. It was not-for-profit hospital. So we set up a businessman hospital trust. जब ये शालीमार हॉस्पिटल बनना था तो उसके लिए चंदा मांगने के लिए ये अनारकली बाजार में भी गए और हर दुकानदार के पास गए और उससे कहा कि हम ये बना रहे हैं तो आप भी इसमें कुछ चंदा दें। पर इनका मकसद था कि लोग
इस चीज़ को फील करें और सोसाइटी एज अ होल फिलंथ्रोपिक मोड में आए। He spent good 10 years on Quran ki study and he compiled a book of Quran mein jo directives hain unke bare mein. Aur phir unhone publish kiya wo index by the name of Ahkamul Quran. To unhone uska tarjuma phir England se karwaya aur uska naam rakha unhone Commandments of Allah as in Quran. A thought came to my mind, you see, that Lahore has a growing population. And the only sort of large graveyard that I knew was Miani Sahib. And I remember when I went to see him and I said, this is what I was thinking. And he said, you are so young, why are you thinking of these things? So that's how we started the first project, joint project, and we called it Bagh-e Rehmat. So usmein phir inhone old people's home banaya Darul Kifala ke naam se. And he tried the beds himself, like ke bhai किस तरह का बेड होगा जो बूढ़ी उम्र के लोगों के लिए कंफर्टेबल होगा एंड ऑल दैट. तो 60 लोगों के वहाँ पर रहने की उन्होंने जगह बनाई. तो आई सेड टू हिम, एक हिस्से में स्कूल बना लेते. हंस के कहते हैं, मैंने बाबर को कहा, बाबर तुम अमीरों के बच्चों को पढ़ाओ, मैं गरीबों के बच्चों को पढ़ाओ. तब लम्स भी स्टार्ट हो चुका हुआ था. ही वॉज अमंग द फर्स्ट पीपल आई वेंट टू व्हेन आई थॉट ऑफ सेटिंग अप अ बिजनेस स्कूल. The earlier meetings of an institution are always the most critical. The type of an institution we want, the vision of the institution. And this is where his contribution came in. It wasn't a man who was wanting to make money. It was a man who wanted to put his stamp on the society. And today, that stamp has been truly put because we've now named the Department of Economics under him.